क्या आपके घर में किसी को खांसी आती है? अगर आती है तो परेशान मत होइए। हमने अच्छे अच्छों की सांसें बंद की हैं। तो ये खांसी किस खेत की मूल ली है? सबसे पहले ये एक ड्रम देखो लीजिए, भाई, फिर उसमें उपाय 250 खोज ग्राम रहा है सांड का दवा ताजा बनाने गोबर का। डाल दीजिए। एंड अरे उसमें भाई ऐड ये करें क्या आधा कर रहे कप हो मेंढक का यार। गरम गरम मूत। हाँ, सही सुना आपने। और एक लोटा नाली के सुअर का दूध, एक पैकेट अरे नमक, एक चम्मच मिर्ची और जहर 1 बना लीटर देगा भाई, छिपकली का तू तो खून और साफ 1 कर किलो देगा यूरिया। उसको। अब आपके बगल में मूसल पड़ा होगा। सिंपली उसको उठाकर इन सबको पीस दीजिए। पीसने के बाद दवा को एक लोटा में निकाल लीजिए और जिसको खांसी आ रही हो सिंपली उसका मुंह खोलिए और चुंगी अरे से भाई ये दवा को क्या पिला करे यार, दीजिए। मर जाएगा वो। लो उल्टा रिएक्शन कर दिया। खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। देखो गए।